ओए बुढ़िया, जल्दी अपने असली रूप में आ, नहीं तो गोली मार दूंगा। इस झोंबी को पिंजरे में बंद कर देता हूँ। चल बुढ़े, अब तू अपने असली रूप में आ। साले मॉन्स्टर, तुझे भी पिंजरे में डाल देता हूँ। चल तू भी असली रूप में आ, तुझे भी पिंजरे में डाल देता हूँ। ओए बुढ़िया, अब तू अपने असली रूप में आ। बेटा मेरे पीछे कोई नहीं है, मैं तो असली की दादी हूँ। सॉरी दादी माँ, आप जा सकती हो। अब तू भी असली रूप में आ जा, तुझे भी पिंजरे में बंद कर दूंगा। चल बुढ़े, अब तू अपने असली रूप में आ। बेटा मेरे पीछे भी कोई नहीं है, मैं असली का दादा हूँ। सॉरी दादाजी, आप जा सकते हो। अबे सालो, अब मैं तुम्हारे पिछवाड़े लाल करूंगा।